योगी अपराध का सफाया करते हैं, योगी माफिया की माफियागिरी निकाल देते हैं, योगी का प्रशासन बुलडोजर चलाता है, योगी के प्रदेश में अपराधी लंगड़ी खेलते हैं। सबसे बड़ी बात, योगी मासूमों की जिंदगियों की रक्षा भी करते हैं। योगी फोर्स ने गाजियाबाद में एक ऐसे कफ सिरप सिंडिकेट का खुलासा किया जो जानलेवा कफ सिरप की सप्लाई कर लाखों जिंदगियों को दांव पर लगाने का खेल गुपचुप तरीके से रच रहा था। यूपी नंबर है, एचआर नंबर है, एनएल नंबर है और ये एमपी नंबर है। उत्तर प्रदेश, हरियाणा, नागालैंड और मध्य प्रदेश के रजिस्टर्ड नंबरों के इन ट्रकों की गिनती आप पहले कर लीजिए। आपकी टीवी स्क्रीन पर दिख रहे ये चारों ट्रक और इसमें लदी ये बोरियां, इन्हें कोई मामूली सामान समझने की भूल मत करिएगा, क्योंकि यूपी के गाजियाबाद में पकड़े गए इन्हीं ट्रकों के कारण योगी ने 1.5 लाख जिंदगियों को बचा लिया है। क्योंकि पहली दफा जिसकी भी इन बोरियों पर नजर जाएगी वो उन्हें चने, गेहूं, चावल या दाल की बोरी समझकर धोखा खा जाएंगे। और यही तो बैन हो चुके सिरप की सप्लाई करने वाला सरगना चाहता था। लेकिन वो ये भूल गया था कि योगी के यूपी में अपराध का रास्ता पकड़ने वाला नप जाता है। गाजियाबाद में भी योगी की पुलिस ने मौत के सामान वाले ऐसे खेप का पर्दाफाश किया जिसके तार बांग्लादेश तक जुड़े हैं। इसमें जो मुख्य अभियुक्त है वह दिल्ली से ये सामग्री प्राप्त करता था और अपने और साथियों के माध्यम से ये भारत और उसके बाहर बांग्लादेश तक की तस्करी की बात इसमें की जा रही है। इन ट्रकों में चूने की बोरियों में छिपाकर बैन किए गए 2 कफ सिरप की सप्लाई बांग्लादेश में की जानी थी। ये शीशियां ट्रकों में चूने की बोरियों के नीचे खुफिया तरीके से रखी गई थी। पुलिस ने ट्रकों में से 1,57,000 बैन कफ सिरप की बोतलें बरामद की हैं, जिनकी कीमत करीब 3 करोड़ 40 लाख रुपए है। इसके साथ ही 8 लोगों को इस मामले में गिरफ्तार भी किया गया। 4 ट्रक और 4 ट्रक में 1,57,350 जो है वो कफ सिरप, जिसमें 2 ब्रांड के कफ सिरप है। जो बरामदगी हुई है उसकी कीमत लगभग में 3.5 करोड़ जो है आंकी गई है।